मत सिल्वर प्ले बटन भी मिल जाओ बट मोनेटाइज से जाई न हो मोर से वर्ल्ड रिकॉर्ड हो जय जगन्नाथ नमस्कार हाय हेलो आई एम योर ऑनेस्ट स्वरूप एंड वेलकम बैक टू माय अनदर व्लॉग और शॉर्ट स्टोरी व्हाटएवर जहाँ भी हो सो फर्स्ट ऑफ ऑल मु जणेदा चाहूँगी आज हूँ 6th of June एंड यस दिस इज माय बर्थडे। तो कौन सा तीर मारा, ऐसा कौन सा एहसान किया दुनिया पर पैदा होकर? एक्चुअली मु श्योर नहीं एटा मोर एग्जैक्ट बर्थडे की नुह क्या बोला तूने? बिकॉज मोर सर्टिफिकेट वाइज डेट ऑफ बर्थ अच्छी 2nd of June 1999 एंड मु जतले बर्थडे सेलिब्रेशन घरे कौन सी प्रकार बर्थडे सेलिब्रेशन करंतरी मोर केबे क्योंकि हम खानदानी गरीब है? हमारा बाप गरीब, दादा गरीब, परदादा गरीब, उसका बाप गरीब, सब गरीब। बट मोर गोटे चाह था कि गोटे इच्छा हुए केक काटिया सो मु जतले फर्स्ट टाइम केक काटली से मोर एज था 18 आ मु खुद निजे ऑर्गेनाइज करथली मु निजे सब सांग पिला को डाकथली निजे केक काटिया प्लान सब करथली कौन सी प्रकार सरप्राइज नथला 2 तारीख दिन केक काटली से भाई चलला 2 वर्ष माने 18 19 तापरे मो गोटे केटू थॉट पाइली कि केठे कि सब भाविली तापरे मते लागिला जे मोर डेट ऑफ बर्थ एक्चुअली 2 तारीख नुह सेला तो सर्टिफिकेट अछि तापरे 7 तारीख दिन गोटे माने गोटे वर्ष 7 तारीख डेट ऑफ बर्थ सेलिब्रेशन करथिली तापरे नेक्स्ट ईयर मु कंफर्म हेली जे मोर डेट ऑफ बर्थ एक्चुअली 2 तारीख भी नुह कि 7 तारीख भी नुह। ओहो ये क्या कंफ्यूजन है मेरी समझ में नहीं आ रहा। पापा कहले जे से जान नांती बिकॉज से टाइम रे कौन सी प्रकार डेट ऑफ बर्थ किस कहबी नथिला किछि पंजीकरण पत्र सो से पई से जान नांती सो से मते खाली कहिथिले एई मसियार जन्म होइतरो याठू मो जणे मामू अछते तापटू मु 25 दिन अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना है। सान नथिली एंड डेट था सोमवार सो मु कन्फर्म मु मो लेखा जोखा देखी कि दिमाग लई कि मु पता करली जे मोर फाइनल डेट ऑफ बर्थ होची 6 तारीख जेटा कि मु मते लागे मोर जेटा कि एबे लास्ट 3 ईयर होची मु सेलिब्रेशन करची सो चाह भी हो फाइनली फिलहाल एटा चल एबे चलिया पई दवा चाहे कुछ भी हो केक काटना मांगता है चाहे वो तांकरी पई मु आज एठी होची चाह भी करची सब तांकरी पई एंड सो थैंक यू सो मच फॉर योर लव एंड सपोर्ट। इतनी खुशी मुझे आउ कहना पाई चाहिए एंड आउ गोटे खुशी खबर होची मोर एबे 10,000 सब्सक्राइबर 10K सब्सक्राइबर मे बी कंप्लीट ही जिबे। कंग्रेचुलेशन ग्रेट सक्सेसफुल पर्सन। थैंक यू सर। गुड ये गोटे 2 दिन भितर ही जिबो एबे 9 एबो बोची मतलब 9,900 की केते पाखापाखी लगभग अपन देखी पारथुए जानी पारथुए सो तापई भी आपके ऊपर आभारी हूँ बिकॉज 10,000 सब्सक्राइबर एंड यस मु भावुँ गोटे वर्ल्ड रिकॉर्ड बनैबी निजे ए जाए तो मोर मोनेटाइज है 9,000 प्लस सब्सक्राइबर हेले व्यूज भी लगभग ठीक ठाक आस शॉर्ट्स एमती ब्लॉग आउ म्यूजिक कवर वीडियो रे बट मोर मो दिमाग की बत्ती जलुची जे मु भावुँ भगवान करंतु मोर मोनेटाइज न हो केबे मोर 100K सब्सक्राइबर कंप्लीट ही जाऊ देन मत सिल्वर प्ले बटन भी मिल जाओ बट मोनेटाइज से जाई न हो मोर से वर्ल्ड रिकॉर्ड हो मु भगवान को पाखरे क्यों विश करूची। The silver play button arrived in a few days, which was pretty fast. एंड यस आज मोर बर्थडे अछि सो आपन समस्त आशीर्वाद मोर निहाती दरकार आगु बढ़िया पई एबे सेमती किछि खुशी नहीं बिकॉज एबे मु जॉबलेस ही की अछि भावुची बहुत जल्दी केटी गुटे सेटिंग ही गले मो पई भलो फैमिली पई भी भलो एंड सो से जाइबो एंड आपन मनकर भल पाइबा एमती सबले था मो ऊपर आ गोटे 2nd of June मते गोटे कथा मन पड़ुची जेडा कि हमर गोटे बहुत बड़ माने गोटे बहुत दुखद घटना घटी जोड़ा कि हमर बाहनगा बालेश्वर पाख जो एक्सीडेंट आई से पई बहुत ही दिल से बुरा लग रहा है यार क्योंकि ये वर्ल्ड का आई मीन पूरा देश का सबसे बड़ा एक्सीडेंट माना जा रहा है सो भगवान करंतु सबू परिवार वर्ग को हिम्मत दिंतु एंड जे भी जहाँ भी देह खराब से जल्दी रिकवरी हो जातु भगवान को पाखे बस एटिकी मोर प्रार्थना। जय जगन्नाथ आज सेमती आगु सेमती किसी न हो भूल बसतर किसी भी न हो एमती कि जेड़ा कि माने एते आपण माने देखि थे वीडियो सब माने जने बापा तांको पुओ को माने
ମାନେ ଖୋଜି ଖୋଜି ମାନେ ସେ ପାଗଳ ହେଇଯିବା ଭଳିଆ ଲାଗୁଛି। ଆମରି ବାଙ୍ଗିରି ବସିର ଗୋଟେ ଭଲ ପିଲା ଆମଠୁ ଜୁନିୟର ହବ, ମାନେ ତା ଫଟୋଜ ମାନେ କହିପାରୁନି। ଭଗବାନ କରନ୍ତୁ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଖୁସିରେ ରଖନ୍ତୁ। ଆଣ୍ଡ କିଛି କହିବା ପାଇଁ ମୁଁ ଚାହୁଁନି। ଆଣ୍ଡ ଥ୍ୟାଙ୍କ ୟୁ ସୋ ମଚ୍। 10,000 ସବସ୍କ୍ରାଇବର ଆପଣମାନଙ୍କ ପାଇଁ ମୁଁ ସକ୍ସେସଫୁଲି କରିପାରିଛି। ଲାଷ୍ଟ ଇୟର ମୋର ସବସ୍କ୍ରାଇବର ଥିଲେ 1130 ପାଖାପାଖି। ମୋ ଯେଉଁଟାକି ବାର୍ଥଡେ କେକ୍ ଉପରେ ବି ସେତିକି ରେଞ୍ଜ ମାନେ ସେଇ ଲେଖା ହେଇଥିଲା। ଭାବୁଥିଲି ଏ ବର୍ଷ 10K ର କାଟିଥାନ୍ତି, ବଟ୍ ଦେଖିବା କ'ଣ ହେଉଛି। ଏବେ ପୋଷ୍ଟ କଲା ଭିତରେ ଯଦି ହେଇଯିବ ଭଗବାନ କରନ୍ତୁ। ଆଣ୍ଡ ଆପଣମାନେ ବାସ୍ ଏମିତି ସପୋର୍ଟ କରିଥାନ୍ତୁ। ଥ୍ୟାଙ୍କ ୟୁ ସୋ ମଚ୍, ଲଭ୍ ୟୁ ଗାଇଜ୍। ସୁରକ୍ଷାରେ ରୁହନ୍ତୁ, ସମସ୍ତେ ଭଲରେ ରୁହନ୍ତୁ, ଖୁସିରେ ରୁହନ୍ତୁ, ମୋତେ ସବୁବେଳେ ଆଶୀର୍ବାଦ କରନ୍ତୁ। ମୁଁ ବି ଆପଣଙ୍କ ସହିତ ସବୁବେଳେ ଅଛି, ଚେଷ୍ଟା କରି ଆଗକୁ ରହିବି। ଧନ୍ୟବାଦ। ଟାଟା, ଟେକ୍ କେୟାର।